बात है। आज तो जितनी भी सरकारें हुई हैं, कानून व्यवस्था एकदम बेकार है। छवि को हजारों करोड़ रुपए उसके बर्बाद किए गए, उसके छवि बर्बाद करने में। क्योंकि आज 21 दिन से वो बैठा हुआ, उसकी कोई भी बात नहीं सुन रहा। राजस्थान में जो सचिन पायलट जी हैं वो अच्छे नेता थे, लेकिन उनको मौका नहीं दिया गया। मौका क्यों नहीं दिया जा रहा? वो वही परिवारवाद की राजनीति के चलते राहुल, तो हर ये जो क्षेत्रीय पार्टियों का इतना ज़्यादा जो बड़ा अलायंस बन गया, ये जाके अंत में वही होगा कि सब लोग अपना मंत्रिमंडल पर चाहेंगे, और अंत में जाकर यही होगा कि जिसका ज़्यादा सीटें, जिसके ज़्यादा सांसद, उसको उतना बड़ा मंत्रालय चाहिए होगा, वो उतना बड़ा घोटाला करेगा। अच्छा, आप आतिक अहमद को छोटा मोटा गुंडा कह रहे हैं? अभी रात को 3 बजे एक लड़की की हाथरस में जब हुआ था 6-7 महीने पहले, उसको रात के 3 बजे बॉडी जलाई गई। अभी आप देख लीजिए कि भारत से गरीबी निकलने वाली रिपोर्ट नीति आयोग ने जारी किया है, कह रहा है कि 12.5 करोड़ लोग जो है बेरोजगारी से दूर निकले। लेकिन उसने ये नहीं बताया कि भारत की जो मिनिमम आय है उसको हटा दिया गया है, केवल पोषण, स्वास्थ्य, शिक्षा के स्तर पर केवल जारी किया जाता है। बाकी आपका मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आप जैसे लोग जो ग्राउंड पे आकर लोगों से बातचीत करें। बाकी तो एसी वाले पत्रकार तो एसी में बैठ के ही चलते चलते सारा न्यूज़ पढ़ दे रहे हैं। सही बात है। ठीक सर, शुक्रिया आपका। तो जैसा कि दोस्तों हम लोग आ चुके हैं इलाहाबाद के प्रयागराज के सिविल लाइन क्षेत्र में, और यहाँ पे हम जनता से जानेंगे कि उनको क्या दिख रहा है 2024 में। तो सबसे पहले आप अपना नाम बताइए। मेरा नाम विक्की कुमार है। विक्की कुमार जी, तो विक्की जी, आपको क्या लगता है कि 2024 में कौन सी सरकार आपको बनती हुई नज़र आ रही है? हमको तो भाई इस समय मोदी जी अच्छे लग रहे हैं। मोदी जी, तो मोदी या कोई एक काम बताइए जो आपको लगता है कि इस काम की वजह से हम मोदी जी को वोट देंगे। मोदी जी का तो बहुत काम है भाई। एक कोई जो आपकी इच्छा? अरे जैसे कि आप समझ लीजिए कि जन जन योजना खाता, फिर उसके बाद आयुष्मान चलाए हैं, रोडें चौड़ी हुई, सड़कें बनी, पुल बना, लोगों को अनाज दे रहे हैं हर महीना फ्री। इलाहाबाद पूरी तरीके से बदल गया एक तरीके से, रोड को अगर देखा जाए बहुत ज़्यादा बदल गया। जो ट्रैफिक होती थी वो ट्रैफिक खत्म हो गई है। खत्म हो गया, सही बात है। जो गुंडाई होती थी, रंगदारी होती थी, सब ये सब खत्म है। आज आप कहीं भी, रात हो या दिन हो, कहीं भी आप कहीं भी जा सकते हैं, चाहे जितनी दूर जाना हो। आपको 112 जो चला है, तुरंत तत्काल आपको सेवा मिलेगी। सही बात है, बिल्कुल सही बात है। आज तो जितनी भी सरकारें हुई हैं, कानून व्यवस्था एकदम बेकार है। मेरा नाम संदीप कुमार साहू है, मैं यहीं पे रह के सिविल की तैयारी करता हूँ। तो साहू जी, आपके हिसाब से क्या लगता है कि 2024 में किसको आना चाहिए? देखिए, वर्तमान समय की जो राजनीतिक व्यवस्थाएं चल रही हैं, जो मुद्दे चल रहे हैं, उनको देखते हुए तो एक तरफा चुनाव तो हमें लग रहा है, क्योंकि कांग्रेस का चुनाव है तो राहुल गांधी ही आएंगे। क्योंकि इस समय इतने सारे जटिल मुद्दे, न रोजगार है, अभी आप हाल ही में इलेक्टोरल बॉन्ड का मुद्दा देख रहे हो कि सरकार ने किस प्रकार उद्योगपतियों से उनके ऋण कर्ज माफ़ करके किस प्रकार पैसा भाजपा के अकाउंट में डाला गया। एक तरफा मतलब कि जो पार्टी 1990 में बनी है, अब 2023 तक के पार्टी में उसके पास 5000 करोड़ का चंदा इकट्ठा हो गया। वहीं कांग्रेस पार्टी 70-80 साल से उसके पास केवल चुनावी चंदा कितना 1500 करोड़ का है। इस सारी चीज़ को देख लेते हैं तो अभी ग्राउंड प्लेइंग फील्ड नहीं है। आम आदमी केजरीवाल को जैसे आप देख रहे हो, अभी तक कोई भी ऐसे शराब घोटाले की नीति ने पकड़ी नहीं गई, लेकिन ज़बरदस्ती उसको जेल में डाला गया। उसके सारे पार्टी के नेता 6-7 जो मुखिया तो उन सभी को जेल में डाल दिया गया। तो ये पूरी तरह बीजेपी जो डरी हुई है और उसको अपनी चुनाव के हार का डर है। तो मुझे जहाँ तक लग रहा है इस बार कांग्रेस की सरकार आएगी। जैसा कि आपने केजरीवाल के बारे में बोला, तो क्या आपको भारतीय न्याय व्यवस्था पे भरोसा नहीं है? अगर मान लीजिए उनके खिलाफ कुछ नहीं निकलता है तो उनको बरी किया जाएगा? देखिए, वो एक चीज़ अलग दृष्टिकोण। आप ये देखिए कि आज से नहीं 3 साल से हो गया जब इनके सत्येंद्र सिन्हा जो स्वास्थ्य मंत्री थे उनको गिरफ्तार किया गया। फिर उसके बाद में Manish सिसोदिया शिक्षा मंत्री, जो उसने दिल्ली का पूरा मॉडल उसने एजुकेशन का चेंज किया। आप देख लीजिए कि वहाँ पे सिंगापुर जाने के लिए या USA जाने के लिए टूर लगवाया जा रहा है केजरीवाल के द्वारा। तो शिक्षा मॉडल को, उसने स्वास्थ्य मॉडल को बहुत अच्छा सुधार किया है, जिससे वो अखिल स्तर पर जो है उसकी राजनीतिक छवि बहुत अच्छी हुई है। उसके कहीं ना कहीं उसका चीज़ एक भय है। तो इसके कारण मुझे लग रहा है कि केजरीवाल को जो उसकी चीज़ से डरी हुई है और इसलिए उसको फंसाया जा रहा है। तो क्या आपको लगता है कि मोदी जैसा एक जो बड़ा चेहरा राजनीति का आज के समय में, तो उनके सामने राहुल गांधी कहीं स्टैंड कर पा रहे हैं आपके अनुसार? नो डाउट, मेरे हिसाब से राहुल गांधी एक बहुत अच्छा पढ़ा इंसान, बहुत अच्छा सुलझा हुआ इंसान है, लेकिन उसका छवि को हजारों करोड़ रुपए उसके बर्बाद किए गए, उसके छवि बर्बाद करने में। आज देख ली कोई भी मीडिया, आज उसके अकाउंट को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पूरे अकाउंट को सीज किया गया, फ्रोजन कर दिया गया। आज कोई भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, ना सुप्रीम कोर्ट, कोई भी अदालत ये नहीं बोल रही है। एक आईटी रिटर्न भरा जा रहा है 1800 करोड़ को, उस पर भारतीय कांग्रेस पे जुर्माना लगाया गया, लेकिन IT डिपार्टमेंट कोई ऐसा नहीं है कि किसी राजनीतिक पार्टी के लिए IT रिटर्न भरना ये कोई भी वैलिड नहीं है। लेकिन 1800 करोड़ रुपए का, जिसकी केवल चुनावी पास पैसा केवल 800 या 900 करोड़ है, आप ये देखिए उसके पास 1800 करोड़ का जुर्माना लगा दिया गया। तो कहीं ना कहीं कांग्रेस, बीजेपी बहुत बुरी डरी हुई है और इसका प्रभाव 2024 के लोकसभा चुनाव में आप सब सीधे देखेंगे। चलिए, मोदी का एक ऐसा कार्य जो आपकी नज़र में सबसे बुरा कार्य है?
देखिए वर्तमान समय में जो बेरोजगारी की समस्या उसको देखनी चाहिए, लेकिन इसने क्या किया है कि हर चीज़ को ये मंदिर अपने पुरानी कल्चर से जोड़ देता है। आप देखिए आज इतने सारे, अभी हाल ही में लद्दाख में आप चल रहे सोनम वांगचुक का, आज 21 दिन से वो बैठा हुआ, उसकी कोई भी बात नहीं सुन रहा, कोई भी बात नहीं सुनी जा रही है और उसका कोई भी मीडिया उसको दिखाया नहीं जा रहा है। वहीं अभी देख लीजिए राम मंदिर दिखाया जा रहा है और कोई भी सबरीमाला हो, कोई भी चीज़ हो, कोई भी मंदिर, हमेशा उसके पॉइंट ऑफ व्यू में मंदिर, उसकी संस्कृति, उसका कल्चर। अभी दुबई में मंदिर, मैं नो डाउट हमारी संस्कृति का संरक्षण करना चाहिए, लेकिन एक प्रधानमंत्री का पद जो होता है वो एक सीमित दायरे के अंतर्गत आता है। आप एक प्रतिष्ठित एक सार्वजनिक पद पर बैठो, तुम्हारे जो नैतिक कर्तव्य होते हैं देश के समाज के कार्य के लिए, बेरोजगारी के लिए, आर्थिक विकास के लिए, वो सारे काम पड़ते हैं। सही बात है, बिल्कुल। ये बीजेपी का एक कार्य है कि हर एक चीज़ों को धार्मिक रंग चढ़ा दिया जाए, जी जी, है ना। तो आइए सर आपसे बात करेंगे, क्या नाम है आपका? मेरा नाम है अनंत गुप्ता, मैं यहीं पर रहकर सिविल की तैयारी करता हूँ। सिविल की तैयारी। तो गुप्ता जी आपको क्या लगता है, जैसे भाई ने कहा कि इनकी बातों से आप संतुष्ट हैं या फिर आपको कुछ और लगता है? भाई की बातों से मैं संतुष्ट हूँ। इस समय युवाओं के लिए रोजगार नहीं है, लेकिन दिक्कत ये है कि जो हमारा जो विपक्ष है वो इतना सक्षम नहीं है, मोदी के चेहरे के सामने वो टिक नहीं पाता है। बाकी मैं भाई के बात से पूरी तरह से सहमत हूँ कि जो हमारा इस समय सत्ता पक्ष में वो केवल मतलब हिंदू मुस्लिम की केवल वो राजनीति करता है। लेकिन दिक्कत क्या है कि जो हमारे पॉलिटिकल अलायंस, जो हमारे जो इंडिया अलायंस बना है, उसमें इतनी सारी पार्टियां, इतने ज़्यादा विचारधारा के लोग उसमें आ गए हैं कि वो लगता है कि चुनाव जीतने के बाद भी वो आपस में ही जो क्योंकि कल तक कोई भी ऐसा वो चीज़ नहीं कर पाएंगे जो देश के हित में। क्योंकि अगर आप सेंटर पे किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को रखते हैं, मेजोरिटी के साथ, किसी भी पार्टी का हो, तो वो कोई भी निर्णय लेगा तो वो पूरी हिम्मत के साथ वो निर्णय लेगा। यहाँ सब लोग अपने क्षेत्रीय राजनीति के चलते करेंगे। जैसे कि 1990 के पहले जब हमारे यहाँ पे ये सर्वदलीय मतलब लोग रहते थे, राजनीति में रहते थे, तो लोगों ने पूरी रेलवे को चौपट करके रख दिया। रेलवे के सबसे ज़्यादा घाटे का कारण रहा है जब हमारे यहाँ पे ये गठबंधन की सरकार केंद्र में रही है। तो इस वजह से दिक्कत यही बात है कि राहुल गांधी अच्छे नेता है, नो डाउट, लेकिन वो अपना फील्ड नहीं तैयार कर पा रहे हैं, बेस नहीं बना पा और रहे उस वजह से बहुत अच्छे नेता थे। जैसे मध्य प्रदेश के जो हमारे थे ज्योतिरादित्य सिंधिया थी, वो कांग्रेस के अच्छे नेता थे। राजस्थान में जो सचिन पायलट जी हैं वो अच्छे नेता थे, लेकिन उनको मौका नहीं दिया गया। मौका क्यों नहीं दिया जा रहा है? वो वही परिवारवाद की राजनीति के चलते, राहुल गांधी को फ्रंट बनाने के चलते वो अन्य अच्छे नेताओं को मौका नहीं दे रहा है। कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि जो इंडिया अलायंस है या इंडिया गठबंधन है, उसमें किसी बड़े चेहरा को, राहुल गांधी बड़े चेहरा है लेकिन मोदी के सामने नहीं टिक पा रहे हैं, मुझे जहाँ तक लगता है, मैं निष्पक्ष बोल रहा हूँ। और आज के समय में मोदी का चेहरा इतना बड़ा कर दिया गया है, चाहे वो मीडिया हो, चाहे वो और दूसरे देशों के जरिए हो, किसी न किसी तरीके से इतना बड़ा चेहरा उनका कर दिया गया है कि उनके सामने एक बहुत बड़े चेहरे की ज़रूरत है। और जो गठबंधन है, जैसा आपने बताया, कल तक ये सारे पार्टियां एक दूसरे को कुत्ते की तरह गालियां देते थे और आज सब एक साथ हैं। तो इसमें कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि अगर मान लीजिए इंडिया अलायंस जीतती है तो कहीं ना कहीं आगे चल के फ्यूचर में ये फिर आपस में लड़ेंगे। कहीं ऐसा ना हो कि 2 साल बाद फिर से चुनाव करना पड़ जाए, है ना जी। ये बात बिल्कुल आपकी सही है, लेकिन ये चीज़ हमें ये भी देखना पड़ेगा कि जो वर्तमान हमारी सत्ता पक्ष है, ये वास्तव में इसने पूरा मीडिया जो है, इसने वर्तमान सत्ता को इतना ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के दिखाया है कि हमें लगता है कि केवल मोदी के अलावा इस देश में कोई है ही नहीं। ऐसा नहीं है, बहुत सारे अच्छे नेता इस देश में हैं। जैसे इन्होंने भाई साहब ने केजरीवाल का नाम लिया, केजरीवाल नो डाउट अच्छे नेता है, वो अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन उनको उस तरह का मौका नहीं मिल रहा है। मौका नहीं मिल रहा है मतलब कि राहुल गांधी के सामने उनको वो कभी मतलब चेहरा वो नहीं बन पाएंगे राहुल गांधी सामने, क्योंकि कांग्रेस जो है वो राष्ट्रीय पार्टी के तौर पर पूरे भारत में है। और अगर हम आम आदमी पार्टी करें तो ये मेनली दिल्ली और पंजाब में है। यूपी में अभी अपना ग्राउंड सेट नहीं कर पाए हैं। और यूपी में देखें तो अखिलेश यादव है, पश्चिम बंगाल में हमारी बहन वो है ममता जी हैं। तो हर ये जो क्षेत्रीय पार्टियों का इतना ज़्यादा जो बड़ा अलायंस बन गया है, ये जाके अंत में वही होगा कि सब लोग अपना मंत्रिमंडल पर चाहेंगे और अंत में जाकर के यही होगा कि जिसका ज़्यादा सीटें, जिसके ज़्यादा सांसद, उसको उतना बड़ा मंत्रालय चाहिए होगा, वो उतना बड़ा घोटाला करेगा। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल। मेरा नाम राम लखन है। राम लखन जी, आपके तो नाम में ही राम है तो नहीं, क्योंकि आजकल जो धर्म है, हिंदू धर्म है, उसको बीजेपी के साथ जोड़ करके देखा जाता है। अगर आप बीजेपी के खिलाफ बोल रहे हैं तो ऐसा दिखाया जाता है कि आप हिंदुओं के खिलाफ हैं। तो आपको क्या लगता है कि 2024 में क्या होने जा रहा है? बदलाव होगा या फिर यही आएंगे फिर से? मेरे हिसाब से जो बीजेपी कह रही ना 400 पार, ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि जितना पार्टी मजबूत होगी या जितनी ज़्यादा सीटें लेके आएगी, उससे ये एक तानाशाह की तरफ निरंकुश होने लगे। जो पढ़ाया जाता है निरंकुश सरकार होने के चांस ज़्यादा हैं मेरे हिसाब से। जी, यानी तो आपको क्या लगता है 2024 में किसको आना चाहिए? अपने हिसाब से किसको आना चाहिए? मेरे हिसाब से तो दिख रहा है कि बीजेपी ज़्यादा दिखा रहे हैं 400 प्लस ये वो, लेकिन मैं ये चाह रहा हूँ कि कम से कम
जो विपक्ष है वो मजबूत होकर आए, इससे लोकतंत्र बचा रहेगा। मैं इतना ही कहना चाहूँ। हाँ, कि अगर सरकार बनती भी है बीजेपी की तो जो विपक्ष है एक सब मजबूत होना चाहिए, है ना। नहीं, बिल्कुल सही बात है। किसी भी देश में विपक्ष का मजबूत होना बहुत आवश्यक है ना। तो कुछ और आप लोग बोलना चाहेंगे? आप एक शब्द में मोदी जी को क्या कहना चाहते हैं, अगर एक वर्ड उनको टैगलाइन देना चाहें तो? राजनीतिक ध्रुवीकरण। ठीक है, टैग बहुत बड़े सोशल मीडिया को पकड़ के रखे गए। चलिए आप बताइए। मैं यही कहना चाहूँगा कि एक लाइन में कि इस समय वर्तमान में उनके जैसा मतलब जो मीडिया द्वारा दिखाया गया उनके जैसा चेहरा अभी भारतीय राजनीति में कोई नहीं है। और विश्व पटल पे अगर भारत की छवि को किसी ने मतलब वर्तमान समय में सुधारा है, पहले की बात इंदिरा गांधी और जवाहरलाल नेहरू के समय की बात नहीं कर रहा क्योंकि वो हमारा मतलब बीत चुका है, पास चुका है। वर्तमान में अगर किसी ने भारत के चेहरे को पूरे विश्व स्तर पर दिखाया है तो वो मोदी जी ने दिखाया है, इसमें नो डाउट कोई दिक्कत नहीं है। और एक देखिए, मेरे चैनल को आप देखेगा अभी सब्सक्राइब कराएंगे कि मैंने कहीं पर राहुल गांधी की तारीफ़ की है तो कहीं पर अखिलेश यादव की भी की है, कहीं पर मोदी की भी की है। जो देखिए हर इंसान के अंदर, जैसे आप हैं, हम हैं, मेरे अंदर कुछ बुराइयां हैं, कुछ कहीं ना कहीं अच्छाइयां हैं। तो एक मुझे बीजेपी के बारे में कुछ ठीक लगता है, अगर आप लोग भी यहीं से जुड़े हुए हैं, यूपी से जुड़े हुए हैं, तो शायद आप भी जानते होंगे, कहीं ना कहीं गुंडा राज थमा है, ये सच्चाई है। इस पे मतलब इसको डिनाई, मेरे हिसाब से डिनाई नहीं किया जा सकता है। बाकी आप लोग अपना मत रख सकते हैं। ऐसा नहीं गुंडा राज खत्म हो गया, आप अभी नहीं, खत्म नहीं हुआ, कहीं ना कहीं थमा है। थमा कहने का मतलब कि कहीं ना कहीं अभी कम हुआ है, ग्राफ कम हुआ है। हाँ, ये नो डाउट कि छोटे मोटे जो गुंडे हैं वो खत्म हो गए, लेकिन आज भी देखिए बीएचओ में भी। अच्छा, आप अतीक अहमद को छोटा मोटा गुंडा कह रहे हैं? अतीक अहमद को, मुख्तार अंसारी, ये बहुत बड़े गुंडा हैं। अभी यही गुंडे अगर बीजेपी में होते तो नो डाउट ये गुंडे नहीं होते। अभी आप देख लीजिए बीजेपी में आईटीसीएल के 3 बच्चे ने एक लड़की के साथ रेप किया है, लेकिन उनके साथ कुछ कार्रवाई नहीं की। बाद में जाकर 2 महीने बाद उन पर एफआईआर दर्ज की गई। अभी यही कोई विपक्षी के होता तो तुरंत हो जाता। अभी रात को 3 बजे एक लड़की की हाथरस में जब हुआ था 6-7 महीने पहले, उसको रात के 3 बजे बॉडी जलाई गई थी। एक लड़की को जो वहाँ पर रेप किया गया हाथरस में, वो भी एक कांड देख लीजिए। तो ऐसा नहीं कि अपराध खत्म हो। हाँ, बीजेपी अपराध को छुपाती बहुत है। आप राष्ट्रीय अपराध ब्यूरो रिकॉर्ड की आप रिपोर्ट देखिए जो होम मंत्रालय के द्वारा रिलीज की जाती है, उसमें अपराध बढ़े हैं, महिलाओं के साथ शोषण और ज़्यादा बढ़े हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये चीज़ कि जो चीज़ आज हमें दिख रही है वो चीज़ हमें पता नहीं है। हमें एक प्रकार दिखाया जा, हमारा पूरा माइंड वॉश किया जा रहा है। आज ये दिक्कत चल रही है कि लोगों के पास एक रियल जो सूचना है तो वो नहीं पहुँच रही है। सबसे बड़ा चीज़ है, ऐसा नहीं कि कम हुआ है। हम लोग भले कहते कम नहीं हुआ है। आप रिपोर्ट, अभी आईएलओ की रिपोर्ट परसों आई है, उसने कहा तो 84% बेरोजगार भारत देश में युवा वर्ग के लोग हैं। ये कोई मीडिया दिखाने वाला नहीं है। अभी यही आयोग, नीति आयोग छापेगा, वो दिखाएगा 30 करोड़। अभी आप देख लीजिए कि भारत से गरीबी निकलने वाली रिपोर्ट नीति आयोग ने जारी किया है, कह रहा है कि 12.5 करोड़ लोग जो है बेरोजगारी से दूर निकले। लेकिन उसने ये नहीं बताया कि भारत की जो मिनिमम आय है उसको हटा दिया गया है। केवल पोषण, स्वास्थ्य, शिक्षा के स्तर पे केवल जारी किया जाता है जो पहले मिनिमम आय थी। तो इस प्रकार ये कहना गलत है कि अपराध बहुत चीज़ कम होगा, ऐसा नहीं है। अपराध अभी भी चल रहे हैं, मीडिया के द्वारा छुपाया जा रहा है, पोलराइज किया जा रहा है। इसलिए मैं कह रहा हूँ भारत देश के जो प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, इतने समय राजनीतिक ध्रुवीकरण बहुत अच्छा कर लेते हैं और उनका साथ देते सभी संस्थाएँ, मीडिया नहीं। इसीलिए तो हम जैसे लोग हैं ना, सबकी बात रखने के लिए हमने आपको बताया। अभी आप थोड़ा सा चैनल को देखिएगा, खंगालिएगा जब भी थोड़ा सा आपके पास समय हो। तो इसमें कहीं ना कहीं हमने सभी पार्टी के बारे में जो मुझे लगता है कि ये चीज़ सही है तो उसके बारे में बोलता हूँ, जो मुझे लगता है कि ये चीज़ इस पार्टी में गलत है तो उसके बारे में भी बोलता हूँ। कुछ कट करके हम लोग नहीं दिखाते। जो आपने बोला है सब एज इट इज जाएगा। उसी का रीजन है कि आज आप देखो सोशल मीडिया पे नए नए चैनल उभर रहे हैं, क्योंकि आज तक की व्यूज विभिन्न जगह जो सरकारी चैनल है, जो मतलब कि एक अखिल लेवल पे है, उनके चैनल है वो कम हो रहे हैं व्यूज। लेकिन वो प्राइवेट चैनल जो है, जो निजी जो यूट्यूब चैनल, उनका बहुत तेजी से विकास हो रहा है। क्योंकि एक हर वर्ग का तबका लोग एक व्यक्ति को एक सीमित समय तक ही पसंद करते, चाहे वो जितना अच्छा काम कर ले, हर व्यक्ति चाहता चेंज होना। ये सबसे बड़ी चीज़ है। हाँ, मीडिया में मैंने देखा एक कि जब जैसे सरकार के लोग जो बैठे होते हैं और जो विपक्ष बैठा होता है, मीडिया काम है कि सरकार से सवाल पूछना, लेकिन वो विपक्ष से इतने सवाल करने लगता है और सरकार के लोग जो बैठे होते हैं उनसे कोई सवाल, या जो प्रवक्ता होते हैं उनसे सवाल नहीं करते हैं। मोदी को अपने काम बताने की जरूरत ही नहीं रहती, मीडिया खुद उसके काम बता रही है। सबसे बड़ी चीज़ है। कहीं ना कहीं एक ये हमारे विपक्ष में कमी है कि एक उनके जैसा चेहरा अभी ढूंढने की ज़रूरत है, मुझे ऐसा लगता है। और जिस दिन उनके जैसा कोई चेहरा दिख जाएगा तो शायद कहीं ना कहीं बीजेपी फिर पीछे जाने लगेगी। वो तो नो डाउट जाएगी। बस यही है कि राहुल गांधी को अभी ज़मीनी स्तर पे और काम करने और तो ये चीज़ ये है कि जो मीडिया अगर निष्पक्ष होकर अपना काम करे, जैसे कि ग्राउंड पे आके वास्तव में वो काम करे, तो चीज़ें हकीकत वास्तव में सामने आए। ऐसा नहीं है कि
आप एक चीज़ को इतना ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के दिखा दें कि उसके सामने कोई और दिखे ना। जैसे इन्होंने कहा कि हमारे लिए जो मणिपुर का मुद्दा हुआ या किसी भी जो ऐसे मुद्दे जिसमें हम सत्ता पक्ष को घेर सकते हैं, वो मीडिया सच में नहीं दिखाती है। ऐसा कोई बात नहीं है। कोई भी बड़े लेवल की चीज़ें जो वास्तव में मतलब कि काम की चीज़ें हैं, मीडिया आजकल वो नहीं दिखा रही। मीडिया वही दिखाती है कि वहाँ से सीमा हैदर आई तो पता लगा कि हफ्ते हफ्ते सीमा हैदर ही चल रहे, उनसे हमारा सीमा भाभी बन गई। सीमा भाभी बन गई, यादव का मुद्दा एलियस यादव चल रहा है। तो ये सारी चीज़ें कौन सी हीरोइन प्रेग्नेंट हो गई, किसका बच्चा हो गया, किसकी शादी हो रही है। जैसे तो ये सब मीडिया अगर निष्पक्ष होकर काम करती है तो ये सरकार के ऊपर एक तरह से कंट्रोल का काम करती है, ये सरकार से सवाल पूछती है। लेकिन जब ये नहीं काम कर रही हैं तो चाहिए ये कि जो हमारा राहुल गांधी जी हैं या विपक्ष के जो भी नेता हैं वो अपने स्तर पर लोगों को समझाएं कि नहीं ये गलत हो रहा है। अगर आप नहीं समझा पाएंगे, आज के समय में जो दिखेगा वही मार्केट में भी दिखेगा, जो दिखता है वही। और दिखने का काम, दिखाने का काम मीडिया बराबर कर रही है। और खुद जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है वो फंड बहुत ज़्यादा यूज करती है पोस्ट और इन सारी चीज़ों में, तो इस वजह से सत्ता पक्ष जीत रही है। और रही बात अगर कुछ अच्छा हुआ है तो मैं मानता हूं कि रोड के मामले में, ट्रांसपोर्ट के मामले में नो डाउट फैबुलस काम हुआ है। पूरे भारत में इतनी अच्छी रोड कनेक्टिविटी नहीं थी। नितिन गडकरी जी बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। गलत काम हो रहा है अगर हम ये किसी को कहते हैं कि आप मुस्लिम हो पाकिस्तान चले जाओ, तो ये गलत है, क्योंकि वो इसी देश के नागरिक हैं। उनका भी योगदान इस देश को बनाने में उतना ही है जितना किसी हिंदू का है। अगर आप किसी ईसाई को ये बात कहते हैं केवल मतलब कि वो उनकी संख्या कम है, तो ये इस देश के लिए बहुत दुर्भाग्यपूर्ण बात है। अगर अब्दुल कलाम जी नहीं होते तो आज हम मिसाइल मैन नहीं कहते, आज हमारे पास परमाणु बम नहीं होता। हम चीन और पाकिस्तान से आज भी हम डर के रहते हैं। तो ये चीज़ कहना, और जैसे कि अभी कंगना रनौत जी को टिकट मिला है, उन्होंने कहा था कि 2014 में आज़ादी मिली। आप सरदार भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, महात्मा गांधी, जितने हमारे नायक थे, आपने सबका अपमान किया था उस समय जब आपने बोला था। आज आप पॉलिटिकल पार्टी में आ गई हैं, कल आप संसद में बैठेंगे, फिर से आप यही विचारधारा होगी। तो पार्टियों को थोड़ा सा देखना चाहिए आप टिकट किसे दे रहे हैं। सही बात है, बिल्कुल सही। अगर आपकी विचारधारा ही दूषित है तो आप क्या विकास करेंगे? आपको तो फिर वही बोलेंगे नहीं कुछ हुआ ही नहीं था। आज़ादी में हज़ारों लोग कुर्बान हो गए जिनका हम नाम तक नहीं जानते। ये हमारा भी दुर्भाग्य है कि हम उनका नाम नहीं जानते। हम अंग्रेज़ों को सबको जानते हैं, कौन कौन भारत पे आया, कौन कितने वायसराय रहे। भारत में अंग्रेजों के द्वारा लिखा गया इतिहास को पढ़ाया जाता है, तो वही तो दिक्कत है ना। अगर इतिहास मान लीजिए गलत लिखा भी गया तो सुधारने का काम जो इसमें संसद में है उनका काम है। लेकिन वो अगर सुधार भी रहे तो ऐसा ना हो कि केवल एक पार्टी को ग्लोरीफाई करना। जो पहले हुआ, जैसे इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये जो मुस्लिम लोग शासक थे, मुगल शासक को ज़्यादा दिखाया गया। अगर आप आज अगर उसको चेंज कर रहे हैं तो आप उसको ऐसा दिखाइए जो बैलेंस जो भी हो। ये ना हो कि आप पूरा घुमा ही दीजिए, पूरा खत्म कर दीजिए। हाँ। तो ये बैलेंस व्यू रखना, ये तो हम सरकार जो वर्तमान गवर्नमेंट है उसी से ही चाहेंगे। और अच्छा ही है कि कुछ अच्छा हो आने वाले समय में। बाकी आपका मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आप जैसे लोग जो ग्राउंड पे आके लोगों से बात करें। बाकी तो एसी वाले पत्रकार तो एसी में बैठ के ही चलते चलते सारा न्यूज़ पढ़ दे रहे हैं। सही बात है। ठीक सर, शुक्रिया आपका। चलिए दोस्तों, हम लोग मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। आप लोग अपनी राय लिखना इस कमेंट में मत भूलिएगा। चलिए मिलेंगे अगले एपिसोड में। जय हिंद।